हा थोडा वेट करा प्लीज. त्यातील लोकांना जॉईन मग चालू करतो क्लास. हेलो गुड आफ्टरनून. आज का टॉपिक व्हील रिप्लेसमेंट का है. मतलब अगर गाड़ी का व्हील पंचर हो गया तो वो रिप्लेस कैसे करते हुए है, किसी का रिपीट हो रहा होगा तो ऐसे देख लीजिए. लेकिन आज के टॉपिक में हम आपको सिखाएंगे कि जैक कहाँ पे लगाना और व्हील को कैसे रिप्लेस किया. तो इसका एक आसान सा तरीका आपको बताएंगे. तो ये आज का टॉपिक है. मेरी आवाज अब तक आ रही है क्लियर? जैसे प्लीज आप नेटवर्क में हो क्या, क्योंकि मेरे यहाँ पे नेटवर्क फुल है और आपको वीडियो क्लियर दिखता है ये बताना प्लीज. गाड़ी दिख रहा है, क्लियर दिख रहा है वीडियो? उसको बड़ा कर लो स्क्रीन को प्लीज. स्क्रीन को फुल स्क्रीन में डाल दीजिए, इसको बराबर क्लियर दिखेगा. हाँ दिख रहा है. हाँ थैंक यू. मैं जरा वीडियो बंद किया है 2 मिनट के लिए. एक और रुकेंगे 1-2-3 मिनट कुछ लोगों को अभी ज्वाइन होने दो, क्योंकि एक बार चालू हो गया तो किसी का कुछ यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे. जब रिक्वेस्ट किसी का नहीं ले पाएंगे. कुछ सवाल पूछने हैं तब तक. लास्ट वीक के जो टॉपिक था उसके बारे में के लिए, लास्ट वीक में जो टॉपिक हुआ था उसके बारे में कोई सवाल है? ठीक है. अच्छा टॉपिक हम लोग यहाँ पे शुरू करते हैं. देखो ये जो टॉपिक है आपका व्हील रिप्लेसमेंट का, ये बहुत जरूरी है आपके लिए समझना. क्योंकि जब कभी तो हो ऐसा होगा कि आप ड्राइव कर रहे हो और गाड़ी पंचर हो गया तो आपको व्हील रिप्लेस करने को आना चाहिए. तो इसका बेसिक बता रहा हूँ मैं आपको. मेरे पास यहाँ पे वैगनर है, हमारी ड्राइविंग स्कूल का वैगनर से मैं आपको एक बेसिक बता रहा हूँ आपको, ताकि होगा सब जगह पे प्रोसीजर सेम. फिर आपकी कार कोई भी हो, लेकिन जो प्रोसीजर होता है ऑलमोस्ट सेम होता है प्रोसीजर. तो एक बार इसको देख लो, आपको आइडिया आ जाएगा. और फिर भी कोई सवाल है तो पूछ सकते हो आप. हम लोग शुरुआत यहाँ से करते हैं कि जब हम लोग ड्राइव कर रहे हैं ना, तो हम लोग को कैसे पता चलेगा कि हमारा गाड़ी का टायर पंचर है. टायर पंचर होना मतलब टायर में से हवा का कम हो जाना. किसी तो कोई भी पॉइंटेड ऑब्जेक्ट, खीला है, कोई नेल है, या किसी भी पॉइंटेड ऑब्जेक्ट से जो टायर का रबर जो है वो कट हो जाता है, जिसकी वजह से अंदर का जो एयर है वो एयर लीक होने लगता है. और एयर लीक होगा तो टायर जो है फ्लैट होने लगता है. टायर फ्लैट होगा तो जमीन के साथ में उसका ट्रैक्शन ज्यादा होगा. जमीन के साथ में ट्रैक्शन ज्यादा होता है तो वो व्हील घूमने के लिए ज्यादा ताकत लगती है. इसलिए क्या होता है, जिस साइड का टायर पंचर है वो साइड में गाड़ी एक तरफ खींचा जाता है. तो आप ड्राइव करो और आपको अचानक ऐसा फील होता है कि आपका गाड़ी एक तरफ खींच रहा है, इधर लेफ्ट या राइट साइड में. ये टायर का आवाज जो नॉर्मल आ रहा है, टायर का जो अभी तक हो रहा था उससे थोड़ा ज्यादा आवाज कर रही है गाड़ी का. टायर सर जो टायर नॉइज होता है रोड के साथ, वो तो ऐसा कुछ आपको महसूस हो रहा है तो समझ जाओ कि टायर पंचर है. आप ड्राइव कर रहे हो, स्टीयरिंग आपने हल्का पकड़ा हुआ है और सीधा जा रहे हो, लेकिन आपकी गाड़ी धीरे धीरे लेफ्ट या राइट में खींच रही है. तो ये वही हो सकता है कि टायर पंचर हो जाना अचानक. पीछे का टायर से ज्यादा, लेकिन आगे का टायर पंचर होगा ना तो जल्दी समझ में आता है, क्योंकि स्टीयरिंग पे इफेक्ट बहुत जल्दी आता है उसका. तो जैसे आपको पता चलता है कि हाँ भाई कुछ तो गड़बड़ है, तो गाड़ी साइड में रोको. लेफ्ट का इंडिकेटर दो, धीरे धीरे गाड़ी रास्ते का लेफ्ट साइड में रोको. लेफ्ट साइड में रुकता कुछ सेफ प्लेस पे रुकना. कोई वाइड रोड है, नैरो रोड पे मत रुको.
मोड़ के ऊपर और मोड़ से कम 200 मीटर आगे, 200 मीटर पीछे गाड़ी रोकना नहीं है। तो कोशिश करो गाड़ी को रोकते वक्त की आपकी गाड़ी ऐसी जगह पे रुके कि कम से कम 200 मीटर पीछे से आने वाली गाड़ी आपकी गाड़ी को देख पाए सेफ्टी के लिए। अगर आप गाड़ी मोड़ के ऊपर रोक दोगे तो पीछे की गाड़ी आके आपको टकराएगी। नैरो रोड के ऊपर, ढलान के ऊपर, ब्रिज के ऊपर, घाट में, ऐसी जगह पे पॉसिबल है कि गाड़ी को पंचर हो भी जाए तो थोड़ा ड्राइव करके आगे निकल जाओ, क्योंकि जल्दी तो हवा इतनी जल्दी निकलती नहीं है, डायरेक्ट टायर फ्लैट नहीं होता है, बहुत स्लो हवा निकलती है, आप थोड़ा आगे जा सकते हो। लेकिन गाड़ी ऐसे रोको कि जहां पर आपकी गाड़ी दूर से नजर आए, सेफ्टी के लिए है। सब लोगों को नीचे उतारने के बाद, ये गाड़ी में से सब लोगों को नीचे उतार देना आपको, तो गाड़ी का टायर पंचर होते वक्त गाड़ी में कोई बैठेगा नहीं जब आप रिप्लेस करोगे व्हील तो लेफ्ट हैंड में देखिए गाड़ी का रोका, गाड़ी के सारे पैसेंजर को नीचे उतारा, उसके बाद में गाड़ी का हैंडब्रेक खींचे। हैंडब्रेक खींचने से क्या होगा, आपके पिछले दोनों व्हील लॉक हो जाएंगे। फिर फर्स्ट गियर डालो, इंजन ऑफ करेंगे और फर्स्ट गियर को डाल के रखेंगे गाड़ी को, तो आगे के दोनों व्हील लॉक हो जाएंगे। तो सेफ्टी के लिए आगे के दोनों व्हील फर्स्ट गियर डाल के लॉक किए और पीछे के दोनों व्हील हैंडब्रेक खींच के लॉक किए, तो चारों व्हील को लॉक कर दिया हमने। अभी अब गाड़ी के साथ आपको कुछ इंस्ट्रूमेंट मिलते हैं जो व्हील रिप्लेसमेंट के लिए काम आते हैं। इसमें जैक है गाड़ी का, तो ये जो पार्ट है, ये जैक है गाड़ी का। इसमें ये बड़ा जो पोर्शन है ये बेस है, जो जमीन पे रखेंगे हम, और ये जो स्लॉट है, ये स्लॉट गाड़ी का जो बॉडी का नीचे बॉटम में प्लेट है, बॉडी का पार्ट है जिसका लॉक होगा और ये लिफ्टिंग पॉइंट में जाएगा। गाड़ी पे जहाँ पे लिफ्टिंग पॉइंट है वहां पर ये जाता है। इसको यहाँ पर एक हुक है जो एक स्क्रू के साथ कनेक्टेड है, इसको स्क्रू जैक है, सीजर टाइप स्क्रू जैक। ठीक है, जब मैं इसको घुमाता हूँ ना, तो जब मैं इसको घुमाऊंगा तो ये इसका हाइट बढ़ेगा, तो जो जमीन के नीचे जाएगा और ये गाड़ी के नीचे आएगा तो ये गाड़ी को लिफ्ट करेगा। इसके साथ आपको मिलेगा यहाँ पर एक स्पैनर, ये सारे चीज आपको गाड़ी के साथ मिलते हैं। ये जो स्पैनर है ये व्हील के नट को खोलने के लिए काम आता है, इसको व्हील स्पैनर कहते हैं। इसका जो स्लॉट है ये हेक्सागोनल है, क्योंकि व्हील के नट के हेक्सागोनल होते हैं। और मिलता है एक लीवर जो जैक को घुमाने के लिए काम आता है। तो लीवर, स्पैनर और ये जैक, ये तीन चीजें बहुत जरूरी व्हील को रिप्लेस करने के लिए। अब इसको यहाँ पे लेने के बाद देखो, ये गाड़ी का रियर व्हील है और ये रियर एंड है। यहाँ पर व्हील के आगे का जो रियर एंड है वो, ये रियर एंड के एंड से अप्रोक्सीमेटली 5 या 6 इंच आगे आप आओगे यहाँ तक, तो यहाँ पर आप जैक लगा सकते हो। तो 6 इंच यहाँ पर आगे जाओगे तो आप जैक लगा सकते हो। आगे का व्हील पंचर रहेगा तो आगे का एंड से 6 इंच पीछे आओ, तो जो भी व्हील पंचर है उससे अप्रोक्सीमेट 6 इंच के आसपास आगे आके आपको, देखिए ध्यान से, यहाँ पर गाड़ी का बॉटम में ये प्लेट आपको दिख रहा है, यहाँ पे ये प्लेट, तो ये छोटा सा प्लेट है, ये यहाँ से लेकर आगे तक है, पूरा आगे तक है। ओके, तो ये जो स्लॉट है, तो जैक को यहाँ पे रखूंगा और इसको गोल गोल जब मैं घुमाता हूँ, देखो जब मैं यहाँ पे जैक को रख के इसे गोल गोल घुमाऊंगा तो ये जैक ऊपर उठेगा और उसको मैं ये प्लेट के अंदर, ये स्लॉट के अंदर मैच करने वाला हूँ।
ये देखिए मैंने क्या किया यहाँ पर, वो जो स्लॉट मैंने आपको जैक का दिखाया था ना, तो जैक का स्लॉट इस प्लेट के अंदर इससे फंस गया है, ये जैकिंग पॉइंट है, राइट। अभी इसको मैं ऊपर नहीं उठा रहा हूँ, गाड़ी का जो व्हील उसको जमीन पर रखने का फायदा ये है कि गाड़ी का पूरा लोड अगर व्हील पे रहेगा ना, तो व्हील खोलते वक्त गाड़ी हिलेगा नहीं, जैक को लिफ्ट नहीं कर देगा। बहुत से लोग ये गलती करते हैं कि जैक को पहले पूरा लिफ्ट करते बाद में नट को खोलते हैं, तो ऐसा नहीं करना आपको। तो अब इसके नट को मुझे खोलना है, इसके नट को खोलने के लिए मेरे पास ये स्पैनर है, ओके। गाड़ी का जो व्हील पे नट है ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में खुलेंगे और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में टाइट होंगे, राइट। आपको अगर फिर भी कंफ्यूजन है तो अपनी घड़ी को उसके सामने पकड़ोगे, आप व्हील के सामने अपनी घड़ी पकड़ो, आपको एग्जैक्ट आइडिया जाएगा कि घड़ी को डायरेक्शन में घूम रहा है, इसको टाइट करना है, उल्टे डायरेक्शन में लूज करना है। तो ये स्पैनर को अभी वहां पर लगाओ, स्पैनर को आपको लगाना है यहाँ पर, और यहाँ पे आप हाथ से दबाओगे, यहाँ साइड आप अगर यहाँ से हाथ से दबाओगे तो ताकत ज्यादा लगेगी, तो हाथ से दबाने की जगह आपको इसको सिर्फ लूज करके लेना है पहले, तो इसको पैर से दबाओ, आपका पूरा लोड पैर, सीधा रखो पैर, हाँ, तो पीछे रखो पैर, ओके। देखो पैर को पीछे रखने का और सपोर्ट लो गाड़ी का ऊपर, ओके, और इसको पुश करो, किक नहीं करना है, पूरा बॉडी वेट डालकर इसको पुश करो, तभी चलो। देखो खुला, जब ये खुलेगा तो इसको एक रिवोल्यूशन घुमा लो, एक रिवोल्यूशन घुमा लो इसको, बस, ओके। वैसे ही नीचे वाला नट लूज करो, देखो ऑपोजिट टू नीचे वाला ऑपोजिट टू ऑपोजिट नट लूज कर दो, इसको भी वैसे पैर से पुश करो बॉडी वेट से पूरे, तो ताकत कम लगेगी, हाथ से ज्यादा ताकत लगती है ना, तो पैर से आसानी से खुल जाता है। करो उसको लूज, एक रिवोल्यूशन घुमा लेने का, जो भी नट लूज होगा। अभी लेफ्ट का देखो मैंने क्या किया, ऊपर वाला नट करने का मैंने नीचे वाला किया, ऑपोजिट टू ऑपोजिट में लूज कर रहा हूँ, सिर्फ उसको पैर का पूरा बॉडी वेट डाल के इसको सिर्फ इस तरह से एक एक रिवोल्यूशन घुमा के दे रहा हूँ। देखो चारों नट लूज कर लिए, चारों नट लूज करने के बाद अब ये जैक हमने जहां पर लोकेट किया था, अब इस जैक को मुझे घुमाना पड़ेगा। इस जैक के जो हुक को अगर मैं घुमाऊंगा ना, तो ये जैक गाड़ी को लिफ्ट करेगा, तो व्हील जमीन से छूट के ऊपर आ जाएगा। जमीन से छूट के ऊपर आने के बाद मैं इससे नट को आसानी से खोल के व्हील को बाहर निकाल सकता हूँ। अभी ये पॉसिबल नहीं निकलना, क्योंकि अभी वो जमीन के साथ जुड़ा हुआ है, पूरा गाड़ी का लोड उस पर है, तो अब कैसे खोलने का उसको? तो देखो ये जो स्पैनर है, ये स्पैनर को मैं ऐसे पकड़ूंगा कि ये मेरे लिए एल अल्फाबेट के जैसा दिखेगा, ऐसे एल अल्फाबेट ऐसे नहीं रखना उसको, ऐसे रखना। इसका जो होल है, इस होल में ये जो लीवर है, इस लीवर को असेंबल करो। आपका लेफ्ट हैंड जो है वो जॉइंट के नजदीक रहेगा, और लेफ्ट हैंड को स्टडी रखो और राइट हैंड को घुमाना है। इस लीवर को इस हुक के साथ में ऐसे मैच। अब यहाँ पे एक जरूरी बात है, यहाँ पर देखो ध्यान से, मेरे गाड़ी के साथ ये मेरी कार है, और मेरे कार के साथ ये लीवर है 90 डिग्री में लगा हुआ है। अगर आप इसको एंगल चेंज करोगे तो दिक्कत होगी, आपको खोलने में ज्यादा ताकत लगेगी या मुश्किल होगी आपको। तो कोशिश करो इसका एंगल जो है गाड़ी के साथ 90 डिग्री में ही होना चाहिए, और जमीन के साथ पैरेलल, जमीन के साथ पैरेलल, ठीक है। अगर आप इसके एंगल को चेंज किए ना, देखो इसके एंगल को अगर आप चेंज करते हो तो आपको जैक को घुमाने के लिए तकलीफ हो सकती है। तो इसलिए कभी भी याद रखना है कि ये गाड़ी के साथ 90 डिग्री, गाड़ी के साथ में जो ये कार है, तो ये कार है, कार के साथ ये स्पैनर 90 डिग्री और जमीन के पैरेलल रखो। इसका लेफ्ट जॉइंट के नजदीक रखो और राइट हैंड को घुमाओ, तो ये धीरे धीरे व्हील को लिफ्ट करेगा, और इसको जमीन से ऊपर उठने जाता है। ये देखो अब ये जमीन से छूटकर ऊपर आ गया, ठीक है। जब ये जैक को घुमाया तो जैक का हाइट बढ़ा, जैक की हाइट में क्या था, व्हील को जमीन से ऊपर ले गया। अब इसके नट आसानी से खुलेंगे, देखो नट को खोलो, ऐसा भी उंगली से खुल जाएंगे, देखो
अगर यही जैक को ऊपर उठाने के बाद अगर पैर से खोलने जाता ना पूरा गाड़ी हिलता था, तो अनस्टेबल है व्हीकल। जैक पे उठाने के बाद इसलिए तो पहले ही खोलो। तो सर बैटरी ओके। अब ये व्हील को बाहर खींचोगे ना तो व्हील बाहर आ जाए, तो आसानी से व्हील बाहर आ गया। ओके, अब इस व्हील को रखने का गाड़ी के बीचों बीच आधा अंदर आधा बाहर, ऐसा अगर ये जैक स्लिप हो गया ना तो गाड़ी व्हील पे गिरेगा। देखो ऐसे सेफ्टी के लिए जो पंचर व्हील है उसको उठा के यहाँ पे रखने का। तो ये जो पार्ट था ना इसके ऊपर हमारा व्हील लगा हुआ था, ये ब्रेक ड्रम है, ये पूरा हब है, इसके ऊपर जाके व्हील बैठेगा। ओके, हमने क्या किया, ये चारों नट को खोला और व्हील यहाँ से बाहर निकाल के इधर रख दिया। अभी मैं जो मेरे पास जो स्पेयर व्हील है, अच्छा वाला हवा भरा व्हील, वो मैं यहाँ पर लगा। ओके, तो आ रहा है, समझ में आ रहा है यहाँ तक? इसमें कुछ सवाल है तो पूछो, तो आगे बढ़े हम। बोलिए। हेलो, इसमें कुछ सवाल है तो पूछो प्लीज, तो आगे बढ़े। कट गया होगा तो उसके साथ क्या करना चाहिए? उसको भी ऐसे ही इग्नोर डिस्कार्ड कर देना चाहिए? हाँ, ये आपको बताता हूँ। देखिए, तो ये आप टायर ला इसे ये बताइए, टायर ला ये देखिए, ये टायर है ना, तो ये टायर का साइड वॉल है, ये साइड वॉल। ओके, ये साइड वॉल में कहीं पर भी कट रहेगा, छोटा कट, न्यू ब्रांड टायर है, मैंने कल परसों लिया टायर में भी अगर कट है ना साइड वॉल में, तो इसको मुझे रिप्लेस ही करना है। आप अगर टायर शॉप में जाओगे जिससे आपने लिया है, वो अगर पॉसिबल है, अगर आपको रिप्लेस करके दे रहा है तो अच्छी बात है, नहीं रिप्लेस करके दे तो नया टायर डालो, लेकिन कट हुआ कोई भी टायर यूज नहीं करोगे। ये साइड में कट हुआ टायर को कभी रिपेयर नहीं करना है। हम लोग इतनी बड़ी गाड़ी इस्तेमाल करते हैं, 3-4 हजार के टायर के लिए रिस्क लेने का नहीं। ये हम लोग का ज्यादा पंचर हुआ टायर, मतलब 2 से 3 बार पंचर हो गया, ओके, उससे ज्यादा पंचर हो गया तो टायर रिप्लेस करो, कितना भी नया हो। पहली बात। दूसरा, साइड वॉल में कहीं पे कट है, टायर को रिप्लेस, बड़ा कट है, इवन यहाँ पर ट्रेड में भी बड़ा कट है तो भी उसको रिप्लेस करो। ओके, टायर में ये जो साइड है इसमें पूरा डिस्क्रिप्शन लिखा है, टायर कौन से लिखा है, ये टायर का साइज है, हर गाड़ी का टायर का अपना साइज होता है। तो ये टायर का साइज है 145, 80 या 13, ये जो लिखा है ना, ये रेडियल टायर का साइज है। ओके, 140, 145, 80 और 30। ओके, तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक, तो ये इसका 145 है। ओके, उसके बाद में 80 इसका एक्सपेक्ट रेशियो है, इसका विड्थ और हाइट, इसका रेशियो 80% है। और रेडियल टायर 13 प्लाई, मतलब 13 प्लाई है इसके अंदर, 13 लेयर है इसके अंदर ताकि मजबूती के लिए। तो ऐसा उसका डिस्क्रिप्शन है। लेकिन आपको ध्यान देना है कि एक ही बात है यहाँ पर, जरा ध्यान से लिखिए। आपको यहाँ लिखा हुआ मिल रहा है DOT, दिख रहा है आपको DOT? हाँ, तो DOT के आगे एक विंडो है, देखो 4 डिजिट लिखे, बता सकते हो क्या लिखा है? SFWR। हाँ, उसके आगे देखो एक विंडो है जिसमें 4 डिजिट है। 5 मैन्युफैक्चरिंग डेट टायर का, 5 टायर का मैन्युफैक्चरिंग डेट 5220 है। यस, 5220 गाड़ी का, टायर का मैन्युफैक्चरिंग डेट है। मतलब 5220 जो 4 डिजिट है ना, उसको 2-2 पार्ट में डिवाइड करो। पहला 2 डिजिट जो है वो वीक नंबर है और आगे का 2 डिजिट है वो ईयर है। तो इसका मतलब ये जो टायर है 5220 लिखा है, वहाँ पे DOT जो लिखा है उसके आगे आपको 4 डिजिट दिखेंगे। तो 52 वीक ऑफ द 2020 का ये टायर है। 52 वीक मतलब दिसंबर एंडिंग का 2020 का ये टायर है। ये टायर जब मैन्युफैक्चरिंग होता है, कंपनी में जब मैन्युफैक्चरिंग होता है, तो वहां से इसकी लाइफ शुरू हो जाती है और इसका लाइफ होता है 5 साल। 5 ईयर्स के अंदर आपको ये टायर को इस्तेमाल करना है। उससे ज्यादा फिर नया भी है तो भी इसको इस्तेमाल नहीं करना। तो कोई टायर समझो शेल्फ लाइफ का मैंने बताया 5 ईयर्स, तो कोई टायर जो बना हुआ है 2017 का है, 2016 का, तो मैं अभी इसको इस्तेमाल नहीं कर सकता क्योंकि 5 ईयर्स ओवर हो गए। ओके, ये एक है इसका पार्ट, मतलब कट वाला टायर इस्तेमाल नहीं करने का, ज्यादा पंचर रहेगा 2 या 3 से ज्यादा पंचर तो इस्तेमाल नहीं करने का। 5 ईयर्स से जो लाइफ है तो इस्तेमाल मत करो। और देखो ये जो टायर है, ये टायर में
यहाँ पर ये थ्रेड जो है, ये थ्रेड अगर ज्यादा घिस गए हैं तो इस्तेमाल मत करो। अभी देखो ये जो टायर है ना, इसका थ्रेड ऑलमोस्ट खत्म हो रहा है। आप अगर ध्यान से देखोगे ना तो यहाँ पर ये डीप है, डीप और यहाँ पे देखो लेवल तक आ गया, फिर डीप है। तो जो यहाँ पर मार्किंग है, इस मार्किंग को TWI मतलब टायर वेयर इंडिकेटर। तो जब भी आपकी गाड़ी का टायर घिस के ये इंडिकेटर तक आ गया, वेयर इंडिकेटर मतलब क्या है, तो टायर में अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो डीप है ना टायर, तो डीप किसी एक जगह पे जाके थोड़ा ऊंचा रहेगा। तो यहाँ पे ऊंचा है, फिर वहां पर डीप है। तो जब ये पहले ये ऊंचा था, हाई था, ये पहले हाई था, तो ये इसके लेवल तक आगे तो इसको रिप्लेस करोगे। TWI मतलब टायर वेयर इंडिकेटर। ओके, यहाँ पे लिखा मिलेगा आपको TWI। यहाँ पर लिखा मिलेगा तो TWI। TWI मतलब टायर वेयर इंडिकेटर। तो इसकी बात करो ना, इसकी बात करो। TWI टायर इंडिकेटर, जब ये WI लिखा है उसका लेवल पे देखना, ये टायर उसके साथ मिल चुका है। यहाँ पे डीप है, लेकिन यहाँ पे इससे मिल गया मतलब ये टायर हम लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते। यही मैं अगर आपको दूसरे टायर में बताऊंगा, जो अच्छा टायर है उसमें बताऊंगा आपको। तो स्टीयरिंग फिरो जरा लेफ्ट टू राइट ला, राइट इकडे फिरो, माझ्याकडे फिरो, लेफ्ट मार्क स्टीयरिंगचा। देखो इसमें ध्यान से देखो, इसमें देखो यहाँ पे डीप है, यहाँ पे डीप है और यहाँ पे वो TWI का मार्किंग, ये और ये। जब एक टायर घिस के इस लेवल तक पहुंच जाएगा, जैसे उसका पहुंच गया है, तो उसको मैं इस्तेमाल नहीं करूंगा। तो इसका मतलब उसका लाइफ जो है, वो टायर का यूज जो है नहीं कर सकते हम लोग। तो उसका ट्रेड अभी घिस चुका उसके अंदर। इसको भी जहाँ पर ये होता है ना, वहां पर भी TWI का मार्किंग रहता है। यहाँ पर भी अंदर की तरफ TWI का मार्किंग रहेगा। नहीं रहेगा तो भी आपको ये पता चल जाएगा कि इसका लेवल जब घिस के इधर तक आ जाएगा तो इसको रिप्लेस करेगा। 6 जगह पे होगा, यहाँ पे होगा, फिर यहाँ पर है ऊपर, फिर यहाँ पर नीचे की तरफ है। ऐसा 5 या 6 जगह पे होता है ये। तो याद रखने का, ये मार्किंग या फिर टायर का लाइफ या फिर कोई डैमेजेस, इसमें से कुछ भी होगा तो टायर को रिप्लेस करो। ठीक है, अब देखो हम लोग वापस इसको लगाने की कोशिश कर रहे हैं। अभी टायर को फिर से फिक्स कैसे करेंगे, तो मैं तो अभी वही टायर लगा रहा हूँ क्योंकि वो पंचर नहीं है। आप लोगों को पंचर टायर को रिप्लेस करके जो आपका पास स्पेयर में टायर है वो वहां पर लगाना है। तो पहले इस टायर को उठाओ और नजदीक जाके रखो उसके, नजदीक रखो। कोई भी एक होल को पहले मैच करो सर के साथ। सेंटर में हाथ मत रखना, नहीं तो पिंच हो जाएगा। कोई भी होल को मैच करो और टायर को पुश करो चारों होल को मैच करने के लिए। थोड़ा जैक वर्क करो भाई, थोड़ा जैक उठा लो ऊपर। ओके, नट लगाओ। अब याद रखो, नट लगाते हो हमेशा नट लगा भी पहले फिंगर टाइट करेंगे, डायरेक्ट स्पैनर का इस्तेमाल नहीं करेगा। और लगाते हो ऑपोजिट टू ऑपोजिट। अभी मैंने ऊपर वाला लगाया नट, अभी इसके बाद नीचे वाला नट लगेगा, हाथ से फिंगर टाइट। अभी लेफ्ट वाला, हमेशा ऑपोजिट टू ऑपोजिट नट लगाओ। पहले फिंगर टाइट करो जितना पॉसिबल है उतना। ओके, अभी स्पैनर से टाइट करो। स्पैनर से जितना होता है उतना करो, लेकिन देखो क्या कर रहे हो, ऑपोजिट टू ऑपोजिट। ऊपर वाला क्या, नीचे वाला, फिर लेफ्ट वाला, फिर जो राइट है वो करेंगे। अभी हाथ से पूरा टाइट करो उसको, स्पैनर की ताकत लगाते।
नीचे। देखो ये जो टाइट पहले हम लोग ने फिंगर टाइट किया, अभी हम उससे टाइट कर रहे हैं और सबसे लास्ट में हम इसको पैर से टाइट करेंगे। तो जो आपके दिल में अभी डाउट है ना कि ये लूज रह गया तो वो भी निकल जाएगा। ओके, अभी ये करने के बाद क्या, रुको, अभी जैक को नीचे उतारो और व्हील को जमीन पे लो, क्योंकि याद है हमने जब व्हील जमीन पे था ना तभी लूज किया था, तो टाइट करते वक्त भी व्हील को जमीन पे लेने का। तो जैक को लगाओ, फिर वही उसको अभी उल्टा घुमाना है, धीरे धीरे जैक निकलते जाएगा, पूरा जैक निकाल लो, अभी चलेगा। देखो व्हील धीरे धीरे जमीन पे जा रहा है। अभी अब देखो, याद है आपको हम लोग इस तरफ थे क्योंकि एंटी क्लॉकवाइज मूव किया था। अभी हम क्लॉकवाइज टाइट करना तो हमें गाड़ी के पीछे की तरफ खड़ा होना पड़ेगा, स्पैनर लगा तो पैर से टाइट करेंगे। स्पैनर दबाओ, पैर से, हाथ से टाइट करने, पैर से दबाओ। ओके ओके, ठीक है, बस ऑपोजिट चला। ठीक है, ऊपर चला। ठीक है, अब देखो ये चारों नट टाइट होने के बाद ये सब सामान, मतलब ये जो तो क्या हो गया था, व्हील टाइट होने के बाद वो व्हील निकलेगा, निकाल लो। ये सामान जो है पूरा, मतलब जैक का, स्पैनर का, आपका उसको वापस वहीं पे रखना जहां से आपने निकला था के अंदर, और जितना जल्दी हो सके उतना वो जो पंचर व्हील है उसको रिपेयर करो, क्योंकि फिर कभी तो व्हील पंचर हो गया कोई, तो आपके पास एक्स्ट्रा व्हील होना चाहिए जो सही स्थिति में हो। अभी फिर हम क्या करेंगे, गाड़ी में वापस कस्टमर को दिखाएंगे, फिर हज़ार्ड लाइट क्रॉस करके हम लोग राइट का इंडिकेटर देंगे, हैंड ब्रेक नीचे करके गाड़ी को फर्स्ट गियर में डाल के निकल पड़ेगी। तो वापस जहाँ पे था वहीं पे जा रहे हो। अब इसमें कोई डाउट है तो पूछो, मैं कैमरा बंद कर रहा हूँ लेकिन मेरा आवाज आ रही है। अब पूछो, कोई सवाल है तो। सर आपने बोला कि जैक 5 इंच ऐसा अप्रोक्सीमेट लगाना है, हाँ, बट ऐसा हाँ। सेफ्टी के लिए कुछ एक्चुअली गाड़ी में कुछ मार्किंग तो होना चाहिए। है ना सर, टाटा की गाड़ियों में वहाँ पे उधर जैक लगा है ना, उधर एक एरो मार्क दिया गया है टाटा की गाड़ियों में। या फिर आप स्विफ्ट डिजायर, स्विफ्ट रेट्स, या फिर ऐसी कुछ गाड़ियां जिसके अंदर नीचे हुक है, जैकिंग पॉइंट है वहाँ पे, एग्जैक्ट हुक किया है वहाँ पे, तो उस हुक में जैक लगाना है। ओके, लेकिन वो नहीं भी रहेगा तो ये जो है ये सब जगह पे रहेगा। इसमें मैंने आपको ये सिखाया, और ये वैगनर है, वैगनर में ऐसा कोई हुक दिया नहीं, इसमें मैंने आपको ये दिखाया। अच्छा, तो वो मार्किंग वो बाहर से दिखता है। एक मिनट, हाँ एक तो चालू रखते हो जरा, देखो मेरा दूसरा गाड़ी यहाँ पे खड़ा है, दिख रहा है आपको? ठीक है, और मैं रोड पे हूँ, 2 मिनट है, मैं रोड पे हूँ, तो मैं बैठेगा, पीछे से गाड़ी आएगा, अगले हफ्ते मिलूंगा नहीं आपको। ये देखिए, ये पीछे का व्हील था ना, ये नीचे की तरफ में देखो, ये हुक दिख रहा आपको? ये वाला हुक दिखा क्या? हाँ, बस ये हुक में जैक लगाना है, ये लिफ्टिंग पॉइंट है उसका। ऐसे ही आगे भी, ऐसे चारों साइड में रहेगा। चारों साइड में रहेगा। देखो इसको आगे आपको दिखता है, ये देखो पास, हाँ देखो हाँ, ये आगे है, ऐसा चारों तरफ रहेगा। हाँ ठीक है। अपना सर टायर रोटेशन कब रहता है? टायर रोटेशन मतलब क्या है, सिंपल है। जो ये जो टायर है ना, ये टायर हम लोग जब चलते हैं तो आगे का टायर ज्यादा घिसता है कंपेयर टू रियर व्हील। कंपेयर टू रियर व्हील का अगर गाड़ी इसे छोड़िए, 1 मिनट सर प्लीज।
इथे सोडता येईल गाडी तिथे पार्किंग मशीन ना ठीक आहे व्हील सरळ कर तर 2 मिनिट प्लीज हाँ सर आप टायर रोटेशन का पूछ रहे थे टायर रोटेशन ऐसा है कि जब हम ड्राइव करते हैं तो आगे का टायर हम लोग स्टीयर करते हैं इसलिए आगे का व्हील ज्यादा जो दिखता है कंपेयर टू पीछे का जब हम ब्रेक मारेंगे तो पूरा लोड जो है अपना वेट जो है आगे व्हील पे ट्रांसफर होता है इसको हम वेट ट्रांसफर कहते हैं जिससे आगे के व्हील में ज्यादा ब्रेकिंग होता है ओके तो इन सब कारणों की वजह से जो व्हील है ना 4 व्हील एक साथ नहीं घिसते सेम वेयर एंड टेयर होगा थोड़ा कम ज्यादा होगा आगे का पीछे के इसमें थोड़ा कम ज्यादा होगा ये डिपेंड है आपका ड्राइविंग स्टाइल लोड कैपेसिटी रोड कंडीशन इस पे भी डिपेंड है तो अगर समझे टायर इससे कम ज्यादा घिसेंगे और हम लोग उसको ऐसे इस्तेमाल करते रहेंगे तो क्या होगा कभी आपका आगे का व्हील खराब हो जाएंगे फिर थोड़े दिन के बाद आप आगे के 2 व्हील नया डालोगे फिर पता चलेगा पीछे के 2 व्हील खराब हो गए फिर पीछे के 2 नए डालोगे तो आगे के 2 पुराने व्हील और पीछे 2 नए व्हील तो इसमें भी टायर बस्ट होने का चांसेस है इसमें भी ऐसा होता है कभी कभी एक्सीडेंट हो जाता है टायर कमजोर होने की वजह से तो क्या होना चाहिए मैक्सिमम यूज होना चाहिए टायर का पूरा इस्तेमाल होना चाहिए अनइवन वेयर होगा तो भी आप ज्यादा इस्तेमाल नहीं कर सकते तो मैक्सिमम उसका यूज हो सके टायर का ये इसके पीछे का एक हमारा मकसद है कि ज्यादा से ज्यादा टायर को इस्तेमाल करो और जब रिप्लेस करोगे तो चारों टायर एक साथ रिप्लेस करो ये कैसे करने का तो उसके लिए हम लोग टायर को रोटेट करना पड़ेगा टायर को रोटेट करने के लिए एक पैटर्न होता है टायर का रोटेशन पैटर्न होता है कि आगे के 2 टायर जो है और पीछे के 2 टायर और स्टेपनी का टायर अच्छा हम लोग 5 टायर पकड़ेंगे तो मैंने जैसे पहले आपको कहा कि क्लासेस में कि उसका 50,000 उसका पकड़ो अप्लाई टायर का ऑन वीडियो रिकॉर्ड है बुक पे तो 50,000 चलना चाहिए लेकिन चलता नहीं इतना 30-40 हजार किलोमीटर तक चलता है टायर डिपेंड आपका ड्राइविंग कंडीशन पे अभी अगर मैं इसको रिप्लेस करूंगा 10,000 किलोमीटर में तो चारों टायर सेम पर हम लोग उसको 40,000 कर सकते हैं कैसे देखो जब मैंने टायर डाला नया तो मैं स्पीडोमीटर रीडिंग नोट करूंगा 10,000 किलोमीटर होने के बाद आगे का लेफ्ट का टायर पीछे के राइट में जाएगा पीछे का राइट का टायर स्टेपनी में जाएगा स्टेपनी का टायर पीछे का लेफ्ट में जाएगा पीछे का लेफ्ट का टायर आगे का राइट में मतलब क्रॉस में एक्स का मार्क में घूरो एक्स मार्क एक्स करते ना लोग कैपिटल एक्स तो वैसे एक्स के रोटेशन में इसको रोटेट करो फिर आगे वाले 10,000 किलोमीटर तक उसको यूज करो फिर 10,000 किलोमीटर हो गया वापस वही रोटेशन में फिर उसको घुमाओ इससे फायदा क्या होगा कि एक टायर पूरे लाइफ साइकिल में 5 जगह पे जाए तो 4 बार वो व्हील में लगेगा और 1 बार स्टेप में जाएगा हर बार उसकी पोजीशन हर 10,000 किलोमीटर उसकी पोजीशन चेंज होगी कभी वो पहले वो आगे का लेफ्ट में था फिर वो पीछे के राइट में गया फिर 10,000 किलोमीटर पीछे के लेफ्ट में गया फिर उसके बाद आगे के राइट में आया तो इस तरह से वो हर जगह पे यूज हो इसको टायर पे और ये चीज सबसे बेहतर समझने के लिए आपकी गाड़ी में इंस्ट्रक्शन मैनुअल मिला हुआ है इंस्ट्रक्शन मैनुअल मतलब एक बुक मिला है जिसमें सर्विस मैनुअल कहते हैं उसको जिसमें ये सब लिखा हुआ है कि आपके टायर रोटेशन का पैटर्न क्या रहेगा कौन से पैटर्न में उसको रोटेट करना है और कितने किलोमीटर के बाद इसको पढ़ो एक बार तब तो समझना है और सर अलाइन गया है वो कैसे पता चलेगा बेस्ट पे सर एक्चुअली अलाइनमेंट अचानक खराब होता नहीं है हर 8-10 हजार किलोमीटर में एक बार अलाइनमेंट कर लो 400-500 रुपया खर्चा आता है आपको कैसे पता चलेगा आपकी गाड़ी का अलाइनमेंट प्रॉपर है कि नहीं तो 40 के स्पीड पे गाड़ी चलाओ 30-40 के आसपास गाड़ी चलाओ सेकंड थर्ड गियर पे खाली रोड के ऊपर ऐसा रोड जो सीधा हो एकदम सीधा कम से कम 200 मीटर सीधा होना चाहिए और ये 40 की स्पीड में दोनों स्टीयरिंग से हटा आपकी गाड़ी कम से कम 200 मीटर एकदम सीधा जाएगी एकदम स्ट्रेट इन बिटवीन अगर वो लेफ्ट से राइट में जा रही तो समझ जाओ कि आपकी गाड़ी का अलाइनमेंट खराब लेकिन इससे पहले आपको टायर में हवा चेक करना है चारों टायर में हवा चेक कर लो प्रॉपर उसके बाद आप रोड टेस्ट करो तो रोड टेस्ट में आपको पता चलेगा कि आपका गाड़ी में अगर अलाइनमेंट प्रॉपर है तो सीधा ही जाएगा लेकिन अगर अलाइनमेंट डिस्टर्ब है तो वो राइट या लेफ्ट में हाँ सर इन केस होता नहीं है इन केस अगर एक्सीडेंट होता है तो उसको स्टॉप करने का कैसे करने का मैं किसके लिए अगर ब्रेक फेल हो गया इन केस स्पीड पे हूँ हाईवे पे हूँ या ब्रेक अपना गाड़ी को
टायर ब्लास्ट हो गया, मैं स्लो स्पीड पे हूँ या ब्रेक फेल हो गया तो उसके लिए ब्रेक फेल हो गया तो वो तो तभी पता चलेगा हम लोग जब हम ब्रेक मारते हैं, और ब्रेक हम तभी मारते हैं जब हम लोग गाड़ी को रोकने का या स्लो करने की जरूरत है। तो लेकिन ऐसा सिचुएशन आता है तो गाड़ी को लो गियर में डाल, फटाफट गाड़ी को लो गियर में डाल के, लो गियर में मतलब सेकंड गियर में डाल दो गाड़ी, और उसका क्लच छोड़ दो। गाड़ी को न्यूट्रल नहीं करना है, क्लच भी नहीं दबा, क्लच दबा के आपने सेकंड गियर में डाला, क्लच छोड़ो, हैंड ब्रेक खींचो, बिना बटन दबाए। आपकी गाड़ी स्लो होकर रुक जाएगी, लेकिन उसको पॉसिबिलिटी नहीं है आपका स्पीड पे, तो अगर आपका स्पीड ज्यादा रहता वो स्पिन भी हो सकती है, गाड़ी स्किड भी हो सकती है। ओके, थैंक यू। और टायर बस्ट होने पे कार कंट्रोल कैसा करना है, मतलब स्टेयरिंग वाइज? सर देखो, अगर आप हाई स्पीड में हो गया ना तो बहुत मुश्किल है। मतलब अगर होता है, अगला टायर होता है, पिछला टायर होगा ना तो थोड़ा गाड़ी बबल करेगा, वो कंट्रोल हो जाता है। लेकिन अगला टायर अगर ब्लस्ट हो गया हाई स्पीड में तो बहुत मुश्किल है। तो आपको इसमें आप क्या कर सकते हो, एक्सीलेटर छोड़ दो, पहली बात एक्सीलेटर छोड़ देने का, और जिस साइड का टायर पंचर वो साइड में गाड़ी पुल करेगा। समझो राइट का टायर पंचर हो गया तो गाड़ी राइट साइड में खींचेगा ना, तो पूरी ताकत से स्टेयरिंग को लेफ्ट से खींचे, ऑपोजिट डायरेक्शन में जितना ताकत लगा सकते हो उतनी ताकत से स्टेयरिंग को लेफ्ट में खींचे। तो सर, हाँ सर, मेरा इसमें एक सवाल है। अभी आपने काफी अच्छे से एक्सप्लेन किया कि समझो अगर आपका गाड़ी बहुत स्पीड पे है, आपका ब्रेक फेल हो रहा है, तो आपको उसको सेकंड पे लेके आपको क्लच छोड़ के हैंड ब्रेक मारने का है। लेकिन सर जिन लोगों का सर गाड़ी फुल्ली ऑटोमेटिक है, सीवीटी है, तो वहाँ पे तो ये गियर शिफ्ट होता नहीं है, तो फिर वो केस में कैसे गाड़ी को उसको कंट्रोल पे लेने का? एक्सीलेटर, पहली बात तो पहले एक्सीलेटर छोड़ दो, वहाँ पर हाँ, एक्सीलेटर छोड़ दो और उसको लो गियर में शिफ्ट कर दो, ड्राइव में शिफ्ट कर दो उसको। अच्छा, हाँ, लेकिन क्या है, देखो ब्रेक फेल जो है ना, ये कई बार ये बात जब लोग मुझसे पूछते था, तो ब्रेक फेल अचानक कभी नहीं होता है, ये बात ध्यान में रखो। अच्छा सर, ब्रेक फेल होने का प्रोसेस कुछ किलोमीटर पहले, बहुत मतलब कम से कम 100-200 किलोमीटर पहले शुरू हो चुका है, या फिर टाइम की बात करोगे तो आपको 1-1.5 महीना पहले हो शुरू हो चुका है। ब्रेक अचानक, आज तक किसी भी गाड़ी का ब्रेक अचानक फेल नहीं हुआ है। ये फेल होने का रीजन जो है वो बहुत पहले शुरुआत हो चुका था, हमने उस पर ध्यान नहीं दिया, जैसे कि ब्रेक ऑयल का लेवल कम हो गया था, तो ब्रेक ऑयल का लेवल क्यों कम हो गया है, समझो कोई छोटा माइनर लीकेज है, ड्रॉप लीकेज हो रहा है कहीं से पाइप में से, तो उसके तो ऑयल लेके लीकेज हो गया, या फिर आपने ब्रेक का पैर ही चेक नहीं किया है, ब्रेक पैर जो रहता है ना, जो ब्रेक पकड़ते हैं उसका वेरिएंट आपने चेक नहीं किया, बस वही इस्तेमाल कर रहे हैं, 2 ब्रेक फेल हो सकता है। तो ये बहुत पहले चालू शुरू हो चुका है, लेकिन लैक ऑफ मेंटेनेंस या आपका ध्यान न होने के कारण वो इतना एक्सट्रीम लेवल तक पहुंच गया कि सिस्टम काम करना बंद कर दिया। तो अगर आप पीरियडिकल मेंटेनेंस करोगे ना, गाड़ी का ध्यान रखोगे ना गाड़ी के, तो ये नहीं होगा। ओके। और सर इसमें सर मेरा और एक सवाल है कि अभी सर टायर में नाइट्रोजन गैस पर्चिंग करना एडवाइजेबल है कि अपना नॉर्मल एयर भी चलता है? देखो, नाइट्रोजन के लिए 150 रुपीज चार्ज लेते हैं, अगर आप एफर्ट कर सकते हो तो डाल दो। अच्छा, लेकिन ये कब इस्तेमाल करने का मैं आपको बताता हूँ। अगर आपका डेली का रनिंग ज्यादा नहीं है, 20-25-30 किलोमीटर जा रहे हो वापस आ रहे हो, वो भी अपने मुंबई में, जहाँ पे बहुत रेयरली गाड़ी 80 के ऊपर जाएगा, तो वहाँ पे इसका जरूरत नहीं है उसका, वहाँ पे आप सादा हवा भर के गाड़ी चलाओ, मत करो पैसा वेस्ट। लेकिन आपकी गाड़ी लॉन्ग ड्राइव जाने वाली है, आप पूरा एक्सप्रेस हाईवे पे ड्राइव कर रहे हो, नासिक एक्सप्रेस हाईवे पे, आप गुजरात एक्सप्रेस हाईवे पे ड्राइव कर रहे हो, अहमदाबाद एक्सप्रेस हाईवे पे ड्राइव कर रहे हो, तो ऐसे से कंटिन्यू गाड़ी चलेगा। देखो क्या होता है कि जब हमारी गाड़ी 80 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से इस मौसम में चलेगी, अभी तो बाहर का टेम्परेचर 42 दिल्ली के आसपास पहुंच रहा है, उसका टेम्परेचर 42 था मुंबई में। तो इस टेम्परेचर पे जो रास्ता है, जो रोड है हमारा, वो अगर कंक्रीट का है तो बहुत ज्यादा गर्म हो जाता है। तार का तो वो तो गर्म होता है, लेकिन कंक्रीट और ज्यादा गर्म होता है। तो उस वक्त रोड का टेम्परेचर पहुंचता है करीबन 65-70 डिग्री के ऊपर, उससे भी ज्यादा रहता है, डबल होता है, डबल। और उस रोड के ऊपर जब हमारा टायर नास्ती की स्पीड में चलेगा तो टायर का प्रेशर भी, टायर भी गर्म होगा, टायर का टेम्परेचर पहुंचता है 80 अबव। अब कंटिन्यू 1 घंटा 80 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से इतना गर्म रोड पे, इतना गर्म मौसम में गाड़ी चलाओगे तो टायर के अंदर का जो हवा है, सादा हवा हम लोग जो भरा है, वो भी गर्म होगा, और जब भी हवा गर्म होता है हवा एक्सपांड होता है। तो आपको बोला गया था कि 42 PSI एयर भरो गाड़ी में, या 34 PSI एयर डालो, तो आपने 34 PSI एयर अंदर डाला।
अभी क्या हुआ कि वो ओवर एक्सपांशन की वजह से 34 का बन गया 42, एक्सपांड हो गया, हवा एक्सपांड हो गया 42 बन गया वो। 20% में एक्सपांशन देखोगे तो कभी कम से कम 7% बढ़ जाता है ना वो, तो 40 के आसपास बढ़ गया वो जी। और उस वक्त अगर आपका टायर कमजोर रहेगा, जैसे मैंने बोला ज्यादा घिसा हुआ टायर है, ज्यादा से बहुत सारा पंचर निकला टायर है, साइड करके टायर में एजेड टायर है, तो उस वक्त अगर कमजोर करके मिला तो वो टायर ब्लस्ट होके टायर पंचर होता है। तो अच्छा अगर आप लॉन्ग ड्राइव पे जाने वाले, आपको पता है कि मुझे लॉन्ग ड्राइव जाना है, तो आप नाइट्रोजन फील करो। तो फर्क क्या है दोनों में? तो नाइट्रोजन कंपेयर टू एयर कूल है, ठंडा रहता है, जल्दी एक्सपांड नहीं होगा कंपेयर। वो आइडियल गैस है ना, आइडियल गैस है। एयर एक्सपांड होगा, नाइट्रोजन एयर मौसम में ऐसी जगह पे नाइट्रोजन एक्सपांड नहीं होगा, तो ओवर एक्सपांशन के चांसेस जो है वो कम हो गए। दूसरी बात, उसके अंदर मॉइस्चर नहीं है, हवा में मॉइस्चर है। अगर हम लोग मुंबई में हवा भर रहे तो हमारे हवा में कम से कम 40% से ज्यादा मॉइस्चर है। अगर बारिश के टाइम में भरोगे तो 70-80% से ज्यादा मॉइस्चर है। ये मॉइस्चर टायर के अंदर का जो मेटल के पार्ट है, टायर का रिम है, उस पर रस्ट फॉर्मेशन कर सकता है, तो नाइट्रोजन भरने के बाद नहीं होगा। दूसरा वो नाइट्रोजन भरने, तो पॉपुलर है तो नाइट्रोजन भरो अगर आप लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हो। ओके सर, ओके, थैंक यू वेरी मच सर। किसी दिन अपने पास बाई चांस जैक नहीं रहेगा तो उसका क्या ऑल्टरनेटिव रहेगा? तो फिर आपको देखो, वो हम लोग जब इंटरव्यू देते थे तभी हम लोग ऐसे सवाल पूछते थे। तो इसके लिए फिर गाड़ी को कच्ची सड़क पर लेके जाना है, या फिर किसी से हेल्प मांग लो, किसी भी जैक ले लो, दूसरे गाड़ी का जैक चल जाएगा, कई बार चल जाता है, तो कहीं से जैक ले लो और फिर खोलो। नहीं तो एकदम रिमोट प्लेस पे फंस के जहाँ पे तो हेल्प ही नहीं है, तो वहाँ फिर आपको गाड़ी को किसी रिमोट प्लेस पे अपना कच्ची रोड पे लेके जाना है। जो व्हील पंचर है, उधर आपको पत्थर लगाने हैं, जहाँ पे हमने जैक लगा था वहाँ और के नीचे की मट्टी को निकालना है, खड्डा खोदना है, तो कार फ्री हो जाएगी। फिर उसको व्हील को रिप्लेस करो, उसके बाद वो खड्डा फिर पत्थर डाल के भरो, ऐसा कुछ करना पड़ेगा। हेलो, अच्छा, और मान लो अभी मट्टी का आपने बताया, मान लो रेती में या फिर सैंड में कई बार लोग बीचेस पे लेके जाते हैं, वहाँ पे टायर पंक्चर हो जाता है, तो उसके लिए कुछ ऑल्टरनेटिव होता है क्या कि नहीं? मतलब वो पागलपन ही है? नहीं, मैं है पॉसिबल, लेकिन थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। अभी मैं आपको इसके लिए मैं एक सोल्यूशन बताता हूँ। एक पंप आता है, पंप मेरे पास जो है डुप्लीकेट है, लेकिन आप किसी एकदम, मेरे पास जो है एकदम लो क्वालिटी का, लेकिन आप अच्छी क्वालिटी का एक पंप खरीदो, 2-3 हजार तक आएगा। अच्छा, मैं किसी कंपनी का ऐड नहीं करूंगा, आप खुद देख लेना। ये देखो, आपको ये पंप दिख रहा है यहाँ पर, तो ये पंप दिख रहा है आपको? हाँ हाँ, इसमें देखो प्रेशर गेज है, ये हवा भरने के लिए नोजल है, जहाँ पे हम उसको टायर में लगाएंगे। और ये पार्ट आप बता सकते हो कहाँ पे लगेगा? डैशबोर्ड में आता है सर, सिगरेट लाइटर है, जहाँ पे हम हमारा मोबाइल का चार्जर लगाते हैं ना, हाँ वहाँ पे इसको लगाएंगे। वहां से 12 वोल्ट का करंट लेकर 12 वोल्ट पे चलने वाला एक पंप है, जो 5 या 10 मिनट में आपका टायर को इन्फ्लेट कर देगा। अगर टायर पंचर होगा तो ऐसा एक पंप गाड़ी में रखो, कितना हल्का है, देखो एकदम हल्का, हार्डली 200-300 ग्राम भी नहीं देगा। अच्छी क्वालिटी का आप लोगे तो ज्यादा से 1-1.5 किलो का रहेगा। आजकल के पंप तो इतने बेहतर है कि उससे हटाने के लिए है जगह, देन एक साइड में उस पर फ्लैश लाइट है, ताकि आप हवा भर रहे हो तो अगर आप पंचर निकाल तो फ्लैश लाइट ऑन कर दो तो पीछे वाले को अलर्ट करेगा। एक साइड में उससे टॉर्च है जो आपको इस्तेमाल करेंगे आप रात में देखने के लिए। तो ऐसा एक पंप ले लो, तो पंचर निकालने के झंझट में छोड़ो, गाड़ी पंचर हो गया, आप नीचे उतरो, इसको फिटिंग करो, उसको ऑन करो, छोड़ दो। ये तो एनालॉग टाइप है, लेकिन डिजिटल पंप आते हैं जिससे आप सिर्फ सेट करो, अपने आप हवा भर के बंद हो जाए, फिर उठा के गाड़ी में रखो, 10 मिनट में पंचर निकालने की जरूरत नहीं, गाड़ी फिर चलाओ 50-60 किलोमीटर। ये सबसे आसान तरीका। ओके, लेजी तरीका। और कुछ? ये जो एक्सीलरेशन पंप है, ये एक टाइम में कितने मतलब मिनट के लिए यूज कर सकते हैं, कितना ड्यूरेशन के लिए? एक देखो, एक टायर में मैंने अभी ये मेरा ना एकदम लोकल है, 550 रुपए का मैंने अमेजोन से खरीदा था, 550 रुपए का। तो ये एकदम लोकल है, फिर भी मैं इसको अगर लगाता हूँ ना, मैंने इसको यूज किया जब भी, तो मैं इसमें पूरा फ्लैट टायर मैंने एक बार में इसको भर दी। फ्लैट टायर भरने का भी बहुत गर्म हो गया था, फिर मैंने उसको 10 मिनट के लिए छोड़ दिया। हाँ, तो सर वही, वो वन टाइम में कितना टाइम के लिए यूज किया था आपने? 10 मिनट, 15 मिनट, 15-20 मिनट तक वो चलता है ना, आराम से चलता है। एक पूरा फ्लैट टायर इन्फ्लेट कर देता है। ठीक है, कार का पूरा फ्लैट टायर। मैंने तो अर्टिगा का टायर, फ्लैट टायर मैंने इसमें किया था, लेकिन इसका लाइफ ज्यादा नहीं है, मैं बोला वाला आपको कहना है, ये पोर्टेबल होता है इसलिए इसका ये क्वालिटी भी बराबर है ना।
क्वालिटी बराबर है। जी मतलब सर ये टेम्परेरी यूज के लिए, मतलब वो टाइम निकालने के लिए। हाँ हाँ हाँ, थोड़ा उसका टाइम इमरजेंसी के निकालने के लिए लिए यूज है जहाँ पे रूरल एरिया में बारिश, देखो बारिश में हुआ, आप रात के अंधेरे में हुआ, आपके घर पे कोई लेडी ड्राइव कर रही है, वो लोग रास्ते पे खा आगे जिधर भी रिपेयर शॉप आएगा उधर गाड़ी आराम से चलेगी 50-60 किलोमीटर। ओके। और सर इसके पहले आपने वो नाइट्रोजन का वगैरह बात किया, नाइट्रोजन एयर के लिए। हाँ। तो इट इज एडवाइजेबल कि सभी टायर्स में नाइट्रोजन ही रहे, या फिर कभी ऐसा इमरजेंसी सिचुएशन आ गया, हमारे पास स्टेपनी नहीं है, नाइट्रोजन हमने भरा हुआ है और पंक्चर हो गया, तो इस केस में कैसा करेंगे? सादा एयर भर सकते हो उसमें? नाइट्रोजन के अंदर आप सादा एयर भर सकते हो, वापस आप नाइट्रोजन पंप में जाओगे तो फिर वो वापस पूरा निकाल के फिर नया भर देगा। अच्छा, ओके, मतलब ऐसा कर सकते कर सकते। अभी आजकल तो एक नया भी तरीका है, देखो मैं आपको नहीं बता रहा था इसलिए कि आप ज्यादा कंफ्यूज हो जाओगे। एक तरीका आया है, एक लिक्विड आता है जो आपको टायर के अंदर भरना है, मतलब टायर का वॉल जहाँ से हम हवा भरते हैं ना, उसके अंदर आपको लिक्विड डालना है। जेली टाइप लिक्विड होता है जो टायर में डालने के बाद जहाँ पर भी टायर पंचर होता है ना, वहाँ पे अपने आप जाके सील कर देता है उसको। एक जेली टाइप लिक्विड टायर के अंदर रहेगा, जहाँ पर भी पंचर आएगा वहाँ पे बराबर जाके अपने आप वो जाके सेटल हो जाएगा और उस पंचर को सील कर देगा। तो अच्छा। आजकल वो टाटा की गाड़ियों में वो लोग गाड़ी के साथ दे रहे हैं वो, तो ओके। ऐसा भी है। तो ये तो आपको आप पूछोगे नेट पे ढूंढोगे तो आपको भी मिल जाएगा। ओके। जैसा सिग्नल का टायर दिखा है उसका रिम, कई लोग रिम के बाहर एलॉय व्हील लगना चाहिए इसके लिए कुछ कवर लगाते हैं, उसकी वजह से भी पंक्चर होने का चांसेस होता है। नहीं, वो जो डिस्क लगता है वो ना, वो तो शो के लिए रहता है डिस्क, और वो टायर के साथ उसका कोई कांटेक्ट नहीं, वो रिम के साथ कांटेक्ट होता है। लोखंड का जो रिम है ना लोहे का, उसके साथ उसका कांटेक्ट है, तो टायर पर उसका मान लो लूज हो गया, टायर साइड से कट हो सकता है तो नहीं, वो लूज हो गया तो नीचे गिर जाएगा, लूज हो जाएगा। सर एक बहुत बेसिक क्वेश्चन है कि अगर टायर जब स्किड करता है, किस कंडीशन में स्किड करता है और उसको कंट्रोल कैसे करें? अगर जब स्किड करता है कार, टायर स्पीड होगा कभी अगर आपकी गाड़ी में बेसिक ब्रेक सिस्टम लगा हुआ है तो ज्यादा स्पीड करेगा गाड़ी। बेसिक ब्रेक सिस्टम और मैं जो एडवांस ब्रेक सिस्टम की बात कर रहा हूँ वो जो है एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम या ASR कंट्रोल, एंटी स्पीड रेगुलेशन कंट्रोल कहते हैं उसको। ये क्या चीज होता है कि अगर कोई टायर स्पीड भी हो रहा है ना, तो एक मैकेनिज्म गाड़ी के अंदर फिट है, वो मैकेनिज्म उस टायर को स्पीड होने से रोक देता है। ऑटोमेटिक ब्रेक सिस्टम काम करने लगता है और स्पीड को रोक देता है। तो बहुत बड़ा चैप्टर है, लेकिन मोस्टली स्पीड कब होगा? जो वेट सरफेस होगा, पानी है रास्ते के ऊपर या फिर ऑयल गिरा हुआ है तो 100% स्पीड होगा, फिर तो कोई भी सिस्टम लगा लो आप तो काम ही नहीं करेगा। ऑयल प्लेट स्पिल आउट है, डीजल गिर गया रास्ते के ऊपर, किसी गाड़ी का छोटा मोटा एक्सीडेंट होती है, या फिर पानी गिरा हुआ है रास्ते पे तो गाड़ी स्पीड हो सकता है। तो ऐसे केस में ब्रेक मत मारो, गाड़ी का गियर को कम करो और क्लच छोड़ दो, एक्सीलरेटर क्लच छोड़ दो और गाड़ी के गियर को कम करके गाड़ी को कंट्रोल करने का कोशिश करो, लेकिन ब्रेक मत मारना। ब्रेक मारोगे तो और ज्यादा स्पीड होगी गाड़ी। ओके, ठीक है, थैंक यू। अच्छा, अभी क्लास खत्म होने से पहले एक जैसे कि सजेशन पूछा आपसे। हम सोच रहे हैं ट्रेनिंग शेड्यूल या फिर क्लास जिसमें संडे के दिन, छुट्टी के दिन ही प्लान करने का सोच रहे हैं, जिसमें फिर जो बेसिक थ्योरी क्लास में बताई जाएगी, जो मैंने आपको डेमो दिया वो डेमो आपको दिखाया जाएगा। फिर हमारा मैकेनिक आपको गाड़ी का व्हील खोल के अंदर का जो मैकेनिज्म है, जैसे मैंने बोला ना ब्रेक कैसे चेक करके वगैरह, वो दिखाएगा आपको। आगे के बोनट खोल के आगे का जो चेक पॉइंट है वो सब दिखाएंगे आपको। पूरा संडे उसके ऊपर ही चलेगा हमारा, थ्योरी चलेगा। नेक्स्ट संडे हम यहाँ पे एक लोगों को, मतलब ये सिर्फ 4 या 5 लोगों का ही बैच बनेगा, जिसका फीस होगा, मिनिमम फीस होगा 3000 से 4000 के बीच में। तो एक संडे आपको बेसिक दिया जाएगा, फिर इन बिटवीन संडे टू नेक्स्ट संडे 7 दिनों के अंदर बीच में आपको 2 ट्रेनिंग क्लासेस दिए जाएंगे, ये देखने के लिए आपका हाथ गाड़ी पे कैसा बैठा हुआ है, मतलब हम लोग की तसल्ली के लिए कि आप पैनिक सिचुएशन में कैसे आप रिएक्ट करते हो, या फिर आप ट्रैफिक से डरते तो नहीं वगैरह वगैरह।
उसके बाद हमारा कॉन्फिडेंस, हम आपका कॉन्फिडेंस देख के एक ड्राइव प्लान करेंगे जहां से खोपुल या यहाँ से घोड़बंदर रोड वन साइड जाएगा एक कैंडिडेट, फिर आप शिफ्ट हो जाओगे, फिर दूसरा कैंडिडेट वहां से आकर लेके आएगा पुराने रोड से, एक्सप्रेस हाईवे से, पुराने रोड से, क्योंकि वहां पे फिर मोड़ है, वहां पे चढ़ान है, ढलान है, वहां पे स्पीड ब्रेकर है, वहां पे ट्रक्स है, वहां पे बीच बीच में गाँव है, मोटरसाइकिल वाले रॉन्ग साइड से आ रहे हैं, तो ये सारी आपको सिचुएशन आएगी। आप जरा लॉन्ग ड्राइव करोगे, 2-3 घंटे का ड्राइव रहेगा एक जन के लिए, 2-3 घंटा जाने के लिए, 2-3 घंटा आने के लिए। तो इतना बड़ा एक शेड्यूल हम लोग कर रहे हैं। मिनिमम फीस है 3 से 4 रुपए के बीच में, जिसमें एक दिन पूरा थ्योरी का क्लासेस कम से 2 से 3 घंटे का, देन बीच में 2 ट्रेनिंग आपका आधा घंटे का 2 ट्रेनिंग, और नेक्स्ट संडे मतलब जो अगर उसमें एलिजिबल है आप, तो लास्ट संडे में आपको लॉन्ग ड्राइव, ऐसा हम लोग प्लान कर रहे हैं। जो भी कैंडिडेट अभी नहीं, लेकिन कभी जिसके पास परमानेंट लाइसेंस है उसके लिए आपका ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद, तो अगर आप उसमें इंटरेस्टेड है तो आप प्लीज मुझे मेरे व्हाट्सएप पे मैसेज डाल दीजिए। ओके सर, फीस कितनी बताई आपने? सॉरी, चार्जेस कितने बोले? ये अभी तक फिक्स नहीं हुआ, इन बिटवीन 3 to 4,000 के बीच में है। ओके। अभी हम लोग एक जन को लेकर जाएंगे तो हमें पता चलेगा कि हमारा खर्चा कितना हो रहा है, वो हिसाब से होंगे, लेकिन मिनिमम 3,000 मैक्सिमम 4,000 के बीच में ही है। सर आपका मोबाइल नंबर शेयर करो ना सर। अच्छा, मेरा स्क्रीन में आपके साथ शेयर करता था, मेरा स्क्रीन आपको दिख रहा है? हाँ यस सर। आप मेरा स्क्रीन देख सकते हो ना? Yes, sir. हाँ, देखो मैं मोबाइल नंबर टाइप कर रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट निकल लेना। इसका स्क्रीनशॉट निकाल लो। अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए, आपको कुछ भी हेल्प चाहिए, आपको गाड़ी का इंश्योरेंस करना है आपके, हम वो भी काम करते हैं, कोई एडवाइस चाहिए आपको, गाड़ी खरीद के बेचते हो, आपकी गाड़ी के मेंटेनेंस के बारे में फ्री एडवाइस है, आप कभी भी सब पूछ सकते हो। ओके सर, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। लॉग आउट कीजिए प्लीज। लॉग आउट कीजिए प्लीज। थैंक यू। थैंक यू वेरी मच मिसेज जी। थैंक यू मैम। थैंक यू। थैंक यू सर, सुजी सर, थैंक यू। थैंक यू। थैंक यू सर, थैंक यू मैम, थैंक यू सर।